अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय न्यू व्लॉग। आप सबको मेरी तरफ़ से नया साल बहुत बहुत मुबारक हो। मेरी दुआ है कि ये साल आप लोगों के लिए ढेरों खुशियाँ लेकर आए और आप लोगों की हर ख्वाहिशात पूरी हों। आमीन सुम आमीन। आज मैं आप लोगों के साथ नए साल पर होने वाले फायरवर्क्स शेयर कर रही हूँ। आप लोग देखें और एंजॉय करें।